टाट हो गया। उस तो बाद आ चीज़ छोटी गई है, इस भले रखा दे, फिर उत्ते स्प्रिंग पावे। इस तो बाद आस्ते ढक्कन रखा दे, फिर 2 पेच लावेंगे। पेच लग गए, इसकी लाक ने इस बिठाने ने आ भी लाती है। हम इसकी बिजली देख के चेक करते हैं चलती है या नहीं चलती। चल गई है जी, फिल